दुनिया भर में कई सारे ऐसे लोग हैं जो कबूतर को पालते हैं, लेकिन चीन में कबूतर पालने का एक अलग ही तरीका है, क्योंकि वहाँ के लोग कबूतर खरीद के नहीं लाते हैं, बल्कि जितने भी कबूतर उनके पास होते हैं उनकी पीठ पर कुछ इस तरह की सीटी लगा देते हैं, जिसके बाद जब ये कबूतर उड़ते हैं तो सीटी की आवाज से आसपास मौजूद बाकी सारे कबूतर उनके साथ आकर जुड़ जाते हैं। और इसी वजह से सुबह तो ये लोग 10-15 कबूतर उड़ाते हैं, लेकिन शाम को उनके पास 100-200 कबूतर आ जाते हैं, जिससे इन्हें तगड़ा प्रॉफिट होता है।